नेचुरल लाइफस्टाइल में आपका स्वागत है। प्रत्येक व्यक्ति स्वस्थ और निरोगी रहना चाहता है, परंतु वह स्वास्थ्य के नियमों का उल्लंघन करके नाना प्रकार के रोगों से ग्रसित हो जाता है। रोग के मूल कारण को समूल नष्ट किए बिना रोग से मुक्ति व स्वास्थ्य का वरदान संभव नहीं है। ये प्राकृतिक जीवन शैली को ही अपनाकर प्राप्त है। सभी प्रकार की दवाइयों को त्याग कर और प्राकृतिक जीवन पद्धति में बताए हुए सिद्धांतों पर चलकर ही रोग से निजात व स्वास्थ्य का वरदान संभव है। आदिकाल में प्राकृतिक चिकित्सा का ज्ञान और जीवन शैली जनसाधारण की संपत्ति थी। तब सभी अपने स्वयं के डॉक्टर थे। धीरे धीरे लोगों की चिकित्सा के लिए वैद्य प्रतिष्ठित हुए। उन्होंने कालक्रम से लोगों के इलाज के लिए दवाई चिकित्सा को स्वीकार किया और तब धीरे धीरे करके इस महाविद्या को जन समाज ने गंवा दिया। आधुनिक युग में फिर से उसे शुद्ध रूप में लाने का श्रेय आचार्य श्री के लक्ष्मण शर्मा जी को जाता है और उनके मुख्य शिष्य ब्रह्मलीन और हमारे गुरुजी आचार्य शेषाद्रि स्वामीनाथन जी ने इस क्षेत्र में अपने जीवन के 56 वर्ष लगाकर लोगों की सेवा निष्काम्य भाव से, निशुल्क भाव से किया। और आज हमारे गुरु भाई मोहन गुप्ता जी इस क्षेत्र में अग्रणी रूप से काफ़ी सक्रियता के साथ निशुल्क भाव से इसमें लगे हुए हैं और आप उनसे इसके बारे में, पूरी चिकित्सा के बारे में और सिद्धांतों के बारे में पूरी जानकारी आपको उनसे मिलेगी और इससे आपके स्वास्थ्य लाभ पूर्णतया संभव हो सकेगा। रामायण में श्री तुलसीदास जी कहते हैं, बड़े भाग मानस तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन ही गावा। अर्थात हम बड़े सौभाग्यशाली हैं जो हमें मानव देह मिली। ऐसी मानव देह जो देवताओं को भी दुर्लभ है और इस बात को सब ग्रंथन ही गावा, सभी ग्रंथों में कहा गया है। ऐसी मानव देह जिसको पाने के लिए देवता भी तरसते हैं, उसको पाने के बाद भी अगर हम टेंशन में हैं, डिप्रेशन में हैं, चिंता में हैं, तरह तरह के रोगों से ग्रस्त हैं, पीड़ा में हैं, तो क्यों ऐ मानव तू सोच सोच और फिर सोच तेरे रोग का कारण क्या है। आमतौर पे व्यक्ति रोग का इलाज कराता है, रोग सारी उम्र चलता है, इलाज भी सारी उम्र चलता है, रोग दूर नहीं होता। क्यों? क्योंकि रोग का इलाज किया जाता है, रोग के कारण को दूर नहीं किया जाता। हम किसी भी पद्धति में जाएं, किसी भी सिस्टम में जाएं, रोग का इलाज किया जाता है, ट्रीटमेंट किया जाता है, कारण को दूर नहीं किया जाता। ये प्राकृतिक जीवन पद्धति, कुदरती रहन सहन, नेचुरल लाइफस्टाइल ही मात्र एक ऐसा रास्ता है जिसमें रोग के कारण को दूर किया जाता है। पहले रोग के कारण को जानिए। सुनने में, समझने में बड़ी विचित्र सी बात लगती है। हम थोड़ा दृष्टांत के माध्यम से गहराई से समझेंगे तो बात समझ में लगेगी। कैसे? हम अपनी कंपनी चला रहे हैं, घर गृहस्थी चला रहे हैं, दुकानदारी, फैक्ट्री चला रहे हैं, उसमें नुकसान हो रहा है, घाटा पड़ रहा है,
तो जब मालूम पड़ता है कि घाटा हो रहा है, तो अक्सर आजकल बैंक वालों के फोन आते हैं, लोन ले लो, क्रेडिट कार्ड ले लो। वो मीठा मीठा बोलते हैं, हम लोन लेते हैं। लोन लेते ही तुरंत आराम सा महसूस होता है, घाटा भी लगता है, ठीक पूरा हो गया, काम बनता है, आसान रास्ता। ठीक ऐसे ही शरीर के अंदर कोई रोग आया, दवाई ले लो, दवाई ले लो। दवाई लेते ही, पेन किलर खाते ही, दर्द की गोली खाते ही आराम पड़ता है, आराम पड़ता है। जैसे लोन लेने से आराम पड़ता है और कुछ समय के बाद, कुछ महीने सालों के बाद मालूम पड़ता है कि इतना ब्याज लग के आ गया कि घाटा और बढ़ गया। ठीक ऐसे ही दवाई ले लो, दवाई लेते लेते मालूम पड़ता है कि रोग और बढ़ गया। हम कोई भी रोग की दवाई लें, हाई ब्लड प्रेशर की लें, शुगर की लें, दमे की लें, जोड़ों के दर्द की लें, आर्थराइटिस, रूमेटिज्म, जो भी हो, दवाई सारी उम्र चलती है, दवाई बंद नहीं होती। दवाई खाओ, काम पे जाओ। अगर उसका कोई वास्तविक उपचार हो तो कुछ महीने, कुछ दिन का कोर्स हो, दवाई खाने के बाद बंद होनी चाहिए। ऐसा नहीं होता। और जब लगातार उसी दवाई का प्रयोग होता रहता है तो आगे चल के मालूम पड़ता है कि और भी कोई भयंकर रोग आ गया। इसको आगे और तरीके से समझाऊंगा। ठीक ऐसे ही घर गृहस्थी में घाटा होता है तो दवाई ले लो, आप लोन ले लो। लोन लेने से काम बनता है, लेकिन आगे चल के मालूम पड़ता है कि नुकसान बढ़ गया। और उसी को ठीक करने के लिए अगर कोई सज्जन पुरुष मिले, वो हमें ये सलाह दें, भाई खुद काम करो, अपनी आदतों को सुधारो, अपनी फैक्ट्री में जल्दी समय पे जाओ, पूरे समय ड्यूटी दो, थोड़ा सतर्क रहो और घर में अपना काम खुद करो, दूसरे से मत करवाओ। जब इस तरह के कुछ सुझाव मिलते हैं, फजूल खर्ची, बेकार की चीजों में, फैशन वगैरह में पैसे खर्च मत करो, वो सज्जन पुरुष दुश्मन की तरह दिखाई पड़ता है, दुश्मन की तरह दिखाई पड़ता है। और बात मानने से फिर मालूम पड़ता है कि हाँ, बात तो ये ठीक कहते हैं, बात तो ये ठीक कहते हैं। अब इसी बात को, पहले रोग के कारण को जानिए, रोग के कारण को दूर कीजिए। आजकल स्वस्थ रहने के लिए हमारा किस तरीके का भोजन होना चाहिए, हमें कब खाना है, क्या खाना है, कैसे खाना है, कितना खाना है, ये सब समझने के लिए इस तरह के प्रबंध करने पड़ते हैं, प्रोग्राम सुनने पड़ते हैं। क्यों? हमारा खान पान इतना बिगड़ गया कि इसको समझने की जरूरत पड़ गई। अगर ये सब कुछ नेचुरल हो, कुदरती हो, जो होना चाहिए वही हो, तो समझने की भी जरूरत नहीं है। स्वस्थ रहने के लिए किसी दवाई की आवश्यकता नहीं है। अपनी आदतों को सुधारिए, अपनी आदतों को बदलिए। रोग आने का एक कारण नहीं है गलत तरह का खान पान,
गलत तरह का रहन सहन, गलत तरह के सोच विचार से रोग आते हैं। इस चीज को आगे चल के और स्पष्ट करूंगा। आज का हमारा विषय है रोग का कारण। पहले रोग के कारण को जानिए। यहां किसी रोग का इलाज नहीं किया जाता। रोग का इलाज कराने के लिए तो यहां सारी दुनिया जाती है, अधिकतर लोग जाते हैं, वहां जा सकते हैं। यहां रोग के कारण को दूर किया जाता है। हम किसी के डॉक्टर नहीं हैं। मेरे गुरुजी ब्रह्मलीन आचार्य शेषाद्रि स्वामीनाथन जी कहा करते थे, डोंट ट्रीट पीपल, टीच पीपल। यू आर नॉट डॉक्टर, यू आर टीचर। हर व्यक्ति अपना डॉक्टर आप है। अपने अंदर वाले डॉक्टर को जानिए, पहचानिए। जैसे अध्यात्म का प्रवचन चलता हो, जो संत लोग प्रवचन करते हैं वो कहते हैं आपका ईश्वर आपके अंदर है, उसको जानना है, उसको देखना है। हमें मालूम नहीं पड़ता, दिखाई नहीं पड़ता। ठीक ऐसे ही कुदरती रहन सहन के अंतर्गत मैं कहूंगा आपका डॉक्टर आपके अंदर है। गुरु कृपा से आपको आपके डॉक्टर के साथ मिला दिया जाएगा, उसकी पहचान करा दी जाएगी। अब उस डॉक्टर से काम लेना आपका काम है। आपका डॉक्टर आपके अंदर। यहां किसी बीमारी का इलाज नहीं किया जाता, स्वास्थ्य के स्तर को बढ़ा दिया जाता है। जब स्वास्थ्य का स्तर बढ़ गया, रोग कोई भी हो वो अपने आप चला जाएगा। जैसे घाटा पड़ रहा है घर में, कंपनी में, जब घाटा पड़ेगा घर में जो भी सुविधाएं होंगी सभी में कुछ ना कुछ कमी आएगी। क्यों? पैसा नहीं है। अगर आदतों को बदल दिया जाए, कुछ फजूल खर्ची को कम कर दिया जाए, कुछ आमदन को बढ़ा दिया जाए मेहनत करके, तो जो जो सुविधाओं में कमी आई वो अपने आप ठीक हो जाएगी, वो अपने आप कमी पूरी हो जाएगी। उसके लिए हमने कुछ नहीं करना। ठीक ऐसे ही हमने किसी रोग को ठीक नहीं करना, हमने स्वास्थ्य के स्तर को बढ़ा देना है। जब शरीर में स्वास्थ्य का स्तर बढ़ जाता है, रोग चले जाते हैं, रोग ठीक हो जाते हैं। हम किसी रोग का इलाज नहीं करते। अब हमारा आज का विषय है रोग के कारण को जानिए, स्वास्थ्य के स्तर को बढ़ाएं। और सबसे पहले रोग का कारण। रोग का अपना कोई अस्तित्व ही नहीं है। पहले रोग के कारण को जानिए। हमारे शरीर के अंदर कई तरह के कार्य चल रहे हैं। अगर कोई साइंस वाले आ जाएं, मेडिकल वाले आ जाएं, हम कह देंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वाइन सिस्टम, ये सिस्टम वो सिस्टम। मेरे गुरुजी ब्रह्मलीन आचार्य शेषाद्रि स्वामीनाथन जी, जो आजीवन ब्रह्मचारी रहे, जिन्होंने अपना पूरा जीवन इस काम के लिए लगा दिया, कोई भी रोगी ना हो, कोई भी दवाई ना खाए और सभी स्वस्थ रहें। इस बात का ज्ञान घर घर तक पहुंचे और उन्होंने अपने शिष्य को 2 आदेश दिए। पहला, इस ज्ञान को साधारण भाषा में बांटो, जो साधारण से साधारण व्यक्ति भी समझ सके आप क्या कहना चाहते हो। ये सिस्टम वो सिस्टम बोल के प्रभाव डालने का कोई लाभ नहीं है। दूसरे, इसको निःशुल्क बांटो, क्योंकि स्वस्थ रहना व्यक्ति का अधिकार है जो ईश्वर की तरफ से मिलता है। इसके लिए सुझाव देने के लिए कोई फीस वगैरह नहीं लेना। तो गुरु जी के आदेश का पालन करते हुए सबसे पहले हम साधारण भाषा में ये समझ लें कि हमारे शरीर के अंदर कई तरह के कार्य चल रहे हैं। मुख्य रूप से 2 तरह के कार्य चल रहे हैं।
नंबर 1, हम जो खाते हैं उससे हमारे शरीर को जो चाहिए हड्डी मांस खून वगैरह बन जाता है, मिल जाता है। दूसरा, उससे मल बनता है जो शरीर ने बाहर निकालना होता है। मल को बाहर निकालने के 4 रास्ते हैं, पेशाब का, पाखाने का, पसीने का और श्वास का। जब कुछ गलतियों की वजह से, ध्यान दीजिए, जब कुछ गलतियों की वजह से इन 4 रास्तों के द्वारा मल शरीर से बाहर निकलने में असमर्थ हो जाता है, मल शरीर के अंदर रुकना रहना शुरू हो जाता है, उसी का नाम रोग है। नाम कोई भी रखो, शरीर के अंदर विजातीय द्रव, फॉरेन मैटर, टॉक्सिन्स का रुकना रहना ही रोग है। चाहे आप बलगम कहो, उसका नाम पथरी कहो, जोड़ों का दर्द कहो, हाई ब्लड प्रेशर कहो, शुगर कहो, मोटापा कहो, यूनिटी ऑफ डिजीज, सारे रोग एक हैं। यूनिटी ऑफ ट्रीटमेंट, सारे रोगों का इलाज एक है। क्या? शरीर के अंदर फॉरेन मैटर, विजातीय द्रव, टॉक्सिन्स का रुकना रहना ही रोग है। हाँ? यहां तो बड़ी उल्टी बात सुनने को मिल रही है। हम तो थक गए टेस्ट करवा करवा के, डायग्नोसिस करवा करवा के, कौन सा रोग है, और यहां पर एक ही बात में पूरी बात को खत्म कर दिया कि सारे रोग एक हैं, यूनिटी ऑफ डिजीज। अब बाहर के वातावरण से यहाँ की बात बिल्कुल उल्टी है। मेरे को पित्त की थैली में पथरी का दर्द था बहुत ज़्यादा। मैं रोज़ बोबरन के टीके 2-2, 3-3 लगवाता था। मैंने डॉक्टर से बात करी, उन्होंने ऑपरेशन की बात कर ली। ऑपरेशन की बात करे आया मैं डॉक्टर जी, फिर मैं मोहन जी गुप्ता जी के पास चला गया। उन्होंने कहा फ्रिज रख सकते हो? मैं हाँ जी। उन्होंने मेरे को नारियल पानी के पे रखा। उन्होंने कहा भी 3-4 पी सकते हो। मैंने 2 नारियल पिए डेली, और 1 महीना मैंने बिल्कुल कंटिन्यू फ्रेज किया, खाना पीना बिल्कुल बंद किया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी, कोई तकलीफ नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई कुछ नहीं। प्राकृतिक जीवन शैली का चमत्कार अभी शुरू करें और देखें। सुबह सफेद पेठे का रस, 2 घंटे बाद भूख लगे तो कच्चे सलाद, दोपहर के भोजन में रोटी व हरी सब्जी, शाम को हरा नारियल पानी डाब, रात्रि के भोजन में मौसम के फल, निषेध, केला, चीकू, आम, अंगूर। रोजाना करें प्राणायाम, व्यायाम, योगासन, वायु स्नान, सूर्य स्नान व मेरुदंड स्नान। पेट पर गीली ठंडी पट्टी दिन में 2 बार। क्या आप बीमारियों से परेशान हैं? क्या आप रोजाना की दवाइयों से तंग आ चुके हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपको गैर जरूरी ऑपरेशन कराने की जरूरत ही ना पड़े? यदि हाँ, तो आइए हमारे साथ। केवल लाइफस्टाइल में परिवर्तन करके ही बिना दवाइयों के स्वस्थ जीवन जिया जा सकता है। इसीलिए नेचुरल लाइफस्टाइल द्वारा 1 डे ट्रेनिंग वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें आप आचार्य श्री मोहन गुप्ता जी व हमारी पूरी टीम के सानिध्य में रहकर उनके वर्षों के अनुभव का लाभ लेकर बिना दवाइयों के स्वस्थ जीवन जीने की विद्या को सीख सकते हैं। वर्कशॉप की विशेषताएं: प्राकृतिक रूप से तैयार किए गए ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, नींबू पानी व हर्बल टी का आनंद, घर पर ही रहकर जीवन शैली को पालन करने की विशेष कोचिंग। रजिस्ट्रेशन फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पर किए जाएंगे। तुरंत रजिस्ट्रेशन के लिए संपर्क करें। Like, share, subscribe for more such informative videos.